ऐसा लगता है जैसे मैं दुनिया की छत पर खड़ा हूं। कमाल का नजारा है, लेकिन ये जगह बहुत बड़ी भी है। मैं यहाँ खुद को बौना महसूस कर रहा हूं, और अब मैं इस इलाके से निकलने की कोशिश करने वाला हूं, और ये काम बहुत ही चुनौती भरा होने वाला है।